कलीमुल्लाह। आज हम बात करेंगे अज़रबैजान बाकू में मोबाइल रिपेयरिंग शॉप बनाने के हवाले से इसका तरीकाकार क्या है और इसके लिए इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए। हमारे साथ हैं अली अकबर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम। मैं ठीक हूँ, आपका क्या हाल है कलीम? अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं ठीक हूँ। सर आप हमें बताएं अज़रबैजान बाकू में मोबाइल रिपेयरिंग शॉप बनाने का तरीकाकार क्या है और इसके लिए इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए? जी कलीमुल्ला, अगर हम कोई भी सर्विस यहाँ प्रोवाइड करना चाहते हैं, जैसे कि मोबाइल रिपेयरिंग है, लैपटॉप रिपेयरिंग है, जी सर। तो इस हवाले से सबसे पहले तो आपको कंपनी रजिस्टर्ड करवाना होगी। वो आप सोल प्रोप्राइटरशिप या एलएलसी रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। उसके बाद आपको प्लेस जो है रेंट आउट करना पड़ती है। तो आप सिटी सेंटर में, जहाँ पर रश एरिया है, किसी मेट्रो के बाहर या सिटी सेंटर में एक अच्छी सी जगह देखकर जहाँ जी पर लोगों सर। का आना जाना है, आप वहाँ पर एक जगह जो है रेंट आउट कर सकते हैं और वहाँ पर आप अपनी सर्विस जो है आसानी से शुरू कर सकते हैं। बाकी जहाँ तक बात रही इन्वेस्टमेंट, तो ज़्यादा 3 से 4 हज़ार डॉलर इन्वेस्ट करने के बाद आप यहाँ पर काम कर सकते हैं। जैसे 500-600 डॉलर आप लगा लें कंपनी का जी रजिस्ट्रेशन सर। का, और 400 से 500 डॉलर आप उस जगह का किराया लगा लें जिस जगह पर आपने काम करना है। जी सर। और उसके बाद आ जाए कि आपने कुछ एसेसरीज रखना होंगी, कुछ अपना जो है वो सेटअप बनाना होगा, तो उसके लिए कोई तकरीबन 2-2.5 हज़ार डॉलर उसके लिए आप खर्चा लगा लें। जबरदस्त। तो इसका मतलब है कि अगर आपके पास 4 हज़ार से 5 हज़ार डॉलर तक इन्वेस्टमेंट है तो आप आसानी से ये काम कर सकते हैं। जबरदस्त सर। ठीक हो गया। सर आप हमें बताएं कि शॉप बनाने के लिए हमें कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा दुकान कितने में किराए पे मिल सकती है? क्या सिटी सेंटर में भी दुकान मुनासिब कीमत में किराए पे मिल सकती है? जी, मोबाइल रिपेयरिंग के लिए कोई आपको बहुत बड़े सेटअप की ज़रूरत नहीं होती। ऐसा ही मोबाइल है सर। रिपेयरिंग के लिए ये है कि आप किसी भी जगह पर एक जो है 2 मीटर से 4 मीटर स्क्वायर या इतना ही 3-4 मीटर स्क्वायर जो है जगह आपके लिए काफ़ी होती है। तो वो जो है आसानी से आप ले सकते हैं, मतलब जैसे $300 से जी $400 सर। में आपको वो जगह आसानी से अवेलेबल होती है। सिटी सेंटर की बात कर रहा हूँ। जी लेकिन सर। अगर आप साइडों पे ले लेते हैं तो $200 में भी आपको मिल जाती है। लेकिन इसमें आपके लिए ये है कि किसी भी मेट्रो के बाहर अगर आप जगह लेते हैं तो वहाँ पर लोगों का आना-जाना है। तो जितने भी क्लाइंट हैं आपके पब्लिक में ही हैं, तो इसलिए ज़्यादातर आपने देखा है ऐसी शॉप्स जो हैं मेट्रो के बाहर या सिटी सेंटर में ही हैं, या ऐसा ही किसी है सर। यूनिवर्सिटी के पास है या फिर किसी बिज़नेस सेंटर में है, ताकि लोग आसानी से एक्सेस एक्सेस कर सकें और आप आपसे सर्विस जो लेना चाहते हैं ले सकें। तो वो उसका किराया आप अंदाज़ा लगा लें कि 300 से $400 तक उसका पर मंथ रेंट है। ज़बरदस्त सर। जी, जी। सर आप हमें बताएं क्या मोबाइल एक्सेसरीज के लिए यहाँ पे कोई मार्केट है? हमें वो आसानी से मिल जाती हैं? जी, कलीमुल्लाह, यहाँ पर बीना बाज़ार, जैसे मैंने बताया, जी बीना सर। बाज़ार जो है वो होलसेल मार्केट है, वहाँ से हर तरह की एक्सेसरीज़ आपको मिल जाती है। उसके साथ-साथ 28 मई जो है वहाँ से भी आपको होलसेलर्स बैठे हुए हैं। जी वो सर। आपको हर तरह की एक्सेसरीज़ जो चाइना से इम्पोर्ट कर रहे हैं और डिफरेंट कंट्री से इम्पोर्ट कर रहे हैं, तो वो आसानी से आपको एक्सेसरीज़ अवेलेबल हैं। देयर इज़ नो प्रॉब्लम। आप जो है 28 मई से भी ले सकते हैं, बीना बाज़ार से भी ले सकते हैं, और जो भी इक्विपमेंट आपको रिपेयरिंग के लिए चाहिए वो भी बड़ी आसानी से यहाँ पर अवेलेबल है। ज़बरदस्त सर। जी, जी। सर मोबाइल रिपेयरिंग जो हम करवाते हैं तो यहाँ पे उसके चार्जेस कितने हैं? कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप हाँ, बताएं, इस हवाले से गाइड करें हमें। कलीमुल्लाह, ये जो है बहुत अच्छा सवाल है। बहुत से लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं। वो ये जानना चाहते हैं कि अगर हम ये काम करते हैं तो इसमें मुनाफ़ा कितना है, चार्जेस कितने हैं। तो इसमें आप ये देख लें कि कोई भी बंदा जब मोबाइल पकड़ता है और पकड़ के उसको छोटा-मोटा भी काम करता है, तो 10 मनात से लेकर 15 मनात या 20 मनात तक वो चार्ज करता है। ऐसा ही है सर। तो आप 10 से 20 के दरमियान का जो है मार्जिन हम लगा लें, तो 1 मनात ₹100 पाकिस्तानी। तो 10 मनात का मतलब 1000 से 2000 जो है, आपने छोटा-मोटा भी अगर कोई काम किया है उसका, हल्की सी रिपेयरिंग भी कर दी है, तो छोटा-मोटा मोबाइल का नुक्स है वो क्लियर कर दिया, तो आपने 1000 से 2000 तक उससे चार्ज कर लिया। तो सर्विस चार्जेस जो है यहाँ पर बहुत अच्छे हैं। आप पाकिस्तान की निस्बत 2-3 गुना ज़्यादा है, और इसमें पोटेंशियल भी है। ज़बरदस्त सर। सर क्या पाकिस्तानी भाइयों के लिए इस काम में स्कोप है यहाँ पे? जी, जी, पाकिस्तानी भाइयों के लिए इसमें बहुत ज़्यादा स्कोप है, क्योंकि पहली बात तो ये है कि ये जो है एक छोटी इन्वेस्टमेंट के साथ, 4-5 हज़ार डॉलर की इन्वेस्टमेंट के साथ
वो यहाँ पर आसानी से काम शुरू कर सकते हैं। ज़बरदस्त। दूसरी बात ये है कि यहाँ पर इस चीज़ का पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि सर्विस चार्जेस बहुत महंगे हैं। और तीसरी बात, वो एसेसरीज़ में भी बहुत इसमें मार्जिन कमा सकते हैं यहाँ पर। ज़बरदस्त। जो एसेसरीज़ यहाँ बहुत महंगी हैं, जैसे आप चार्जर्स की बात करते हैं, या आप यहाँ पर सिम सेल्स करते हैं, या फिर इसके साथ साथ आपने जो है वो कवर्स वगैरह लगाने होते हैं, प्रोटेक्टर जैसे हम बोलते बिल्कुल हैं। सर, मैं खुद खरीद चुका हूँ, मुझे खुद को बहुत महंगा जो मिला सामान। जी, जी, ऐसे ही है। वो प्रोटेक्टर के ही 3 मनात ले लेते हैं। ऐसा ही है सर। ये 4 मनात जो है उसके ले लेते हैं, जो पाकिस्तान में 100-150 में लगा देते हैं। ऐसा ही है ऐसे सर। ही। सर, क्या यहाँ पे नए और पुराने मोबाइल हम सेल परचेज कर सकते हैं? जी, बिल्कुल, इसका बल्कि बहुत अच्छा है। यहाँ पर ये है कि ये समझ लें कि छोटा-छोटा मोबाइल ये परचेज़ करते हुए जो है वो सपोज़ करें कि आपसे 60 मनात में ले लेंगे, लेकिन क्या उसको 100 बात है! मनात में वो सेल कर देते हैं। 40 ज़बरदस्त। मनात का मार्जिन जो है वो बड़ी आसानी से इसमें रखते हैं। और सेल परचेज़ का यहाँ पर जो साइट्स पर भी काम होता है, थाप-एज़ेड है, लालाफो है, डिफरेंट साइट्स है, वहाँ पर भी तो लोग अपने मोबाइल जो है यूज़ मोबाइल सेल भी कर रहे हैं और परचेज़ भी कर रहे हैं, और उसमें मार्जिन भी बहुत ज़्यादा है, तो ये एक अच्छा काम है यहाँ पर। ये आपने सर बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी कि ऑनलाइन भी ये जी, जी, बिज़नेस ऑनलाइन किया भी जा सकता ऐसे है। ही है, बिल्कुल सही बात। जी सर, आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू। मज़ीद मालूमात के लिए हमारी अगली वीडियो का इंतज़ार करें या नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें। अल्लाह हाफ़िज़।